हेलो नमस्कार मेरे शेर सैनियों। मंगल ग्रह पर चीन का स्पेस क्राफ्ट तियानवेन दोस्तों टच डाउन कर चुका है, उतर चुका है। आज 15 मई को इसने टच डाउन किया है। आइए जानते हैं दोस्तों यह स्पेस क्राफ्ट क्यों इतना महत्वपूर्ण है, इसके अंदर कौन सा रोवर था, यह कौन सा देश है और दोस्तों कौन कौन से इस साल या 2020 के अंदर दोस्तों मंगल ग्रह पर मिशन लॉन्च किए गए। तो आइए स्वागत है आप सभी का दोस्तों। आज की न्यूज आपके सामने, चाइनाज तियानवेन फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट लैंड ऑन मार्स। तो मंगल ग्रह पर जो चीन का दोस्तों तियानवेन फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट था, यह लैंड कर चुका है, टच डाउन कर चुका है। अब दोस्तों इसने कहां टच डाउन किया, इसके अंदर कौन सा रोवर था, यह बड़ा महत्वपूर्ण विषय। तो सबसे पहले दोस्तों तियानवेन फर्स्ट का थोड़ा इतिहास जानते हैं, चलिए मेरे साथ में। और देखिए दोस्तों तियानवेन जो फर्स्ट, इसे कब लॉन्च किया गया, तो 23 जुलाई 2020 को इसे दोस्तों लॉन्च किया गया आपके सामने मार्च 5 रॉकेट के द्वारा। और दोस्तों इसने एक लंबा सफर तय किया पृथ्वी से मंगल ग्रह तक का, और फरवरी 2021 के अंदर मंगल की कक्षा के अंदर दोस्तों ये पहुंच गया। और अब हाल ही में मई 2021 या मैं कह दूं 15 मई 2021 को दोस्तों इसने टच डाउन कर दिया है। क्या मंगल की सतह को छू लिया है 15 मई 2021 को। पहली बात तो दोस्तों ऐसा करने वाला ये दूसरा देश बन गया है। इससे पहले अमेरिका भी ऐसा कर चुका है, क्योंकि अगर आपको याद हो तो दोस्तों अमेरिका के बाद दूसरा देश होगा चाइना, क्योंकि इस तियानवेन फर्स्ट के अंदर दोस्तों एक रोवर है जिसका नाम है जुरांग। क्या नाम है दोस्तों, इसका नाम है जुरोंग। ये भी मंगल की सतह पर पहुंच चुका है। न्यूज देखिए आप, विल नाउ डिप्लॉय जुरोंग रोवर ऑन द सरफेस। तो मंगल की सतह पर दोस्तों कौन पहुंच चुका है, जुरोंग पहुंच चुका है। आइए चलिए मेरे साथ में। अब बात आती है इसने टच डाउन कहां किया है दोस्तों, तो ध्यान रखना 15 मई को टच डाउन हुआ। टच डाउन का स्थान है यूटोपिया प्लेनेशिया। दोस्तों मंगल ग्रह पर यूटोपिया प्लेनेशिया स्थान पर इसने टच डाउन किया है। इसके अंदर जो रोवर है उसका नाम है जुरोंग। कतई जहर क्वेश्चन है, 6 पहिए का है दोस्तों। जुरोंग का मतलब है प्राचीन अग्नि देवता, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया है। और ऐसा करने वाला ये दूसरा देश बन गया। आइए कितने महीने काम करेगा, लगभग 3 महीने दोस्तों ये आगे काम करने वाला है। अब आप पूछोगे पहला देश कौन सा था, तो दोस्तों पहला देश जो मंगल की सतह पर जिसने अपना रोवर उतारा वो था अमेरिका। और कौन सा रोवर था, परसिवरेंस रोवर था दोस्तों। और ना केवल रोवर उतारा, यहां पर दोस्तों इसने अपना हेलीकॉप्टर भी उतारा जिसका नाम था इंजेन्यूटी। क्या था, इंजेन्यूटी। और दोस्तों इस हेलीकॉप्टर ने हाल ही में मंगल की सतह पर उड़ान भी भरी थी। किसी ग्रह पर दोस्तों उड़ान भरने वाला ये पहला हेलीकॉप्टर बन गया। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। कौन कौन से मिशन दोस्तों सन 2020-21 में मंगल की सतह पर गए। एक तो आपको याद रखना है दोस्तों, किसका, होप मिशन था। किसका था मेरे दोस्तों, यह संयुक्त अरब अमीरात का होप मिशन था। दूसरा तियानवेन फर्स्ट है चाइना का दोस्तों। और तीसरा है परसिवरेंस रोवर जो कि अमेरिका का मिशन था। यह सारी जानकारी दोस्तों आपके सामने 15 मई 2021 को तियानवेन फर्स्ट के टच डाउन करने के कारण आपके सामने आती है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। अति महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, क्योंकि जुरोंग रोवर कहां पहुंच चुका है, मंगल की सतह पर पहुंच चुका है। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। फिर मिलेंगे दोस्तों। कमेंट करके बताना मुझे आपको कैसा लगा। जय हिंद, थैंक यू।